हेलो एवरीवन। क्या आपको पता है कि हमें छींक क्यों आता है? वाई डू वी स्नीज? ये ना हमारा बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है। जैसे कि आपके घर में कोई खतरनाक जानवर या कोई चीज़ मतलब घुस जाए जो आपको उससे खतरा है, तो आप क्या करेंगे? आपको उसको भगा के बाहर निकालेंगे। वही चीज़ हमारा शरीर भी, कोई अगर जैसे कि कोई डस्ट पार्टिकल हो गया, कोई पैथोजन हो गया, एंड कोई किसी किसी को कोई फ्लावर का पोलन से भी एलर्जिस रहता है, तो वो अगर हमारा अंदर घुसने की कोशिश करेंगे नाक के थ्रू, तो वो नोज क्या करेगा ना, इसे स्नीजिंग की फॉर्म में बाहर निकाल देगा। यही तो एक वजह होता है। दूसरा वजह ये होता है कि अगर हमारा शरीर में किसी वजह से कोई पैथोजन घुस गया है एंड बॉडी चाहता है कि वो बाहर निकल जाए, ठीक है ना, तो वो काम भी स्नीजिंग के थ्रू हो सकता है। तो ये दो वजह थी जिसके कारण से हमें स्नीज और हमें छींक आते रहता है। तो ये आपको कैसा लगा, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए।